Double. Hello guys, welcome back to Funny and Sachin and good morning to all. Good morning बोलो. आज मैं सुबह सुबह जल्दी उठा है ना बेटा, तो अभी वॉक के लिए आया है ना, मॉर्निंग वॉक के लिए है ना. कहाँ पे आया देखो देखो तुम्हारा व्यूअर को, ये देखिएगा इस रास्ता पे आ गया ना. वाह, ये सामने क्या है तुम्हारा, ट्रेन लाइन है ना, उधर ट्रेन लाइन है ना, उधर ट्रेन लाइन है. देखो अभी ट्रेन आएगा ना बेटा, ये देखिए नज़ारा. वाह सचिन, वाह मॉर्निंग वॉक के लिए निकले ना. चलो देखिए गाइस, ये मॉर्निंग वॉक कर रहा है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट. वाह ये देखिए, चलो है ना. ओह देखिए गाइस, चलो दूर से देखो, दूर से. वाह देखिए गाइस, ये आस्ते चलो, आस्ते चलो है ना, आस्ते चलो. आओ तो सामने क्या है, रेडी फील है इधर दूर से, और इधर ट्रेन लाइन है ना, ट्रेन रोड है ना, ट्रेन लाइन है. ट्रेन आएगा यहाँ पे, दो है ना बेटा. क्या ट्रेन लाइन इधर है, ये है ना. आओ